अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या देसी अंडे फार्मी अंडों से ज़्यादा बेहतर होते हैं? आखिर हम सब जमाई क्यों लेते हैं? तो आज की इस वीडियो में हम इन दो सवालात पर बात करेंगे। इस बारे में तिब्बी साइंस की राय जान लें। अंडे प्रोटीन के हसूल का बेहतरीन जरिया है, जबकि इनमें कैल्शियम की मिकदार भी काफ़ी ज़्यादा होती है। विटामिन डी समेत ग़िज़ाई अज्जा भी जिस्म को मिलती हैं। अंडों को पकाना भी बहुत आसान होता है और मुख्तलिफ तरीके से इन्हें पका कर खाया जाता है। मगर क्या देसी अंडे बाजार में मिलने वाले आम फार्मी अंडों से ज़्यादा बेहतर होते हैं? ये कहने की जरूरत नहीं कि बेशतर अफराद के ख्याल में देसी अंडे सेहत के लिए ज्यादा मुफीद होते हैं, मगर क्या ये ख्याल वाकई दुरुस्त है? वैसे दोनों में ही एक वाज़ेह फर्क मौजूद है और वो छिलके के रंग का फर्क है। देसी अंडे हल्के भूरे या ब्राउन रंग के होते हैं, जबकि सफेद अंडे जाहिर है सफेद रंग के ही होते हैं। रंग में फर्क क्यों होता है? इसका जवाब बहुत सादा है। अंडों के छिलकों की रंगत का अनसार मुर्गी की नस्ल पर होता है। सफेद रंग की मुर्गी सफेद अंडे देती है, जबकि आम देसी मुर्गियों के अंडे हल्के भूरे रंग के होते हैं। मगर दुनिया में मुर्गियों की चंद अक़साम ऐसी भी हैं जो नीले या सब्ज रंग के अंडे देती हैं। जीन्स के साथ साथ कुछ दीगर अनासर जैसे मुर्गियों की रिहाइश का माहौल और तनाव वगैरह भी इस हवाले से किरदार अदा करते हैं। तो क्या देसी अंडे सफेद अंडों से ज्यादा सेहत बख्श होते हैं? जैसा कि मैं ऊपर बता चुका हूँ कि बेशतर अफराद के ख्याल में देसी अंडे सेहत के लिए ज्यादा मुफीद होते हैं, मगर हकीकत तो यह है कि ग़िज़ाई एतबार से हर तरह के अंडे एक जैसे ही होते हैं, चाहे उनका हुज्जम या रंग कोई भी हो। देसी और फार्मी दोनों अक़साम के अंडे सेहत के लिए मुफीद होते हैं। एक अंडे में विटामिन, मिनरल्स और प्रोटीन जैसे अज्जा मौजूद होते हैं, जबकि कैलोरीज की तादाद 80 से भी कम होती है। माहिरीन ने दोनों अक़साम का तज्ज़िया भी किया है और इनके मुताबिक दोनों में कोई फर्क नहीं। तहकीकी रिपोर्ट्स में दरियाफ्त किया गया है कि अंडों के छिलकों की रंगत से इसके मियार पर कोई नुमाया असरात मुरतब नहीं होते। आसान अल्फाज में रंगत के अलावा दोनों अक़साम में कोई खास फर्क नहीं होता। इससे हटकर अंडे की सेहत बख्श होने के हवाले से चंद अनासिर अहम होते हैं। मिसाल के तौर पर मुर्गियों की रिहाइश का माहौल अहम असरात मुरतब करता है। सूरज की रोशनी में घूमने वाली मुर्गियों के अंडे में पिंजरे में मुकीद मुर्गियों के अंडे के मुकाबले में 3 से 4 गुना ज्यादा विटामिन डी होता है। इस तरह मुर्गियों की ग़िज़ा भी अंडों के ग़िज़ाई मियार पर असरअंदाज होती है। क्या जायके में कोई फर्क होता है? इसका जवाब यही है कि दोनों अक़साम के अंडे के जायके में कोई खास फर्क नहीं होता, मगर कुछ अनासिर इस हवाले से भी किरदार अदा करते हैं, यानी मुर्गी की किस्म, इसकी ग़िज़ा और अंडे को पकाने का तरीका जायके पर असरअंदाज होने वाले अवामिल हैं। अंडों को जितने ज्यादा अरसे तक रखा जाएगा उनका जायका उतना कम हो जाएगा। अगरचे देसी और फार्मी अंडों में रंगत से हटकर कोई खास फर्क नहीं होता, मगर देसी अंडों की कीमत ज्यादा होती है। कीमत की वजह से ही बेशतर अफराद को लगता है कि देसी अंडे सेहत के लिए ज्यादा मुफीद होते हैं या उनका मियार सफेद अंडों से ज्यादा बेहतर होता है। अब सवाल ये है कि आखिर हम जमाई क्यों लेते हैं? इसका मुख्तसर जवाब तो ये है कि कोई भी इसकी वजह नहीं जानता, मगर इस हवाले से चंद दिलचस्प ख्यालात जरूर सामने आए हैं। एक ख्याल तो ये है कि हम जमाई के जरिए कार्बन डाइऑक्साइड को जिस्म से खारिज करते हैं और ज्यादा मिकदार में ऑक्सीजन को दाखिल करते हैं। साइंसी तहकीक में तो इसकी तरदीद की गई है, मगर इस ख्याल के मुताबिक जब लोग बेजार होते हैं या गनूदगी तारी होती है तो वो आहिस्तगी से सांस लेने लगते हैं, जिसके नतीजे में खून में कार्बन डाइऑक्साइड का इज्तमा होता है। ऐसा होने पर दिमाग रद्द अमल ज़ाहिर करते हुए ऑक्सीजन से भरपूर गहरी सांस लेने पर मजबूर हो जाता है। इस ख्याल की आजमाइश मैरीलैंड यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर डॉक्टर रॉबर्ट परवीन ने की थी और दरियाफ्त हुआ कि जिस्म में कार्बन डाइऑक्साइड का ज्यादा इज्तमा जमाई का बाइस नहीं बनता। 2007 में अल्बानी यूनिवर्सिटी के 2 मुहक्किकीन ने यह ख्याल पेश किया था कि जमाई का मकसद दिमाग को ठंडा रखना है। उनके मुताबिक जब हम नाक से सांस लेते हैं तो वहाँ मौजूद खून की शरियानें ठंडी होती हैं और दिमाग को सर्द खून भेजती हैं। इस तरह जब आप पेशानी को ठंडा करते हैं तो वहाँ मौजूद दिमाग से मुंसलिक रगें ठंडा खून फराहम करती हैं। इन मुहक्किकीन ने गर्म या कमरे के दर्जा हरारत वाले तौलिए कुछ रजाकारों के सरों पर लिपेट दिए, जिसके नतीजे में वो ज्यादा जमाइयाँ लेने लगे। उन्होंने कहा कि शवाहिद से मालूम होता है कि जमाई लेने के दौरान हवा की ज्यादा मिकदार जिस्म के अंदर जाने से दिमाग ठंडा होता है और इसके अफ़आल बेहतर होते हैं। यकीन करना मुश्किल होगा, मगर जमाई के बारे में पढ़ने या सोचने से भी जमाई आ जाती है। इंसान जब भी किसी को जमाई लेते हुए देखता है तो वो भी जमाई लेने पर मजबूर हो जाता है, इसलिए जमाई को मुतअद्दी भी तस्वर किया जाता है। इसी वजह से एक ख्याल ये भी है कि जब कोई फर्द जमाई लेता है तो उससे देखने वाले अफराद का दिमागी दर्जा हरारत बढ़ जाता है और दिमागी अफ़आल घट जाते हैं। तो जमाई लेने से दिमाग ठंडा हो जाता है और अफ़आल भी बेहतर हो जाते हैं। तो माहिरीन के ख्याल में जमाई समाजी तौर पर भी किसी अहमियत की हामिल है, मगर इसकी मुकम्मल वजाहत वो नहीं कर सके। एक ख्याल ये भी है कि लोग जमाई के जरिए अपने जज्बात का
اظہار کرتے ہیں۔ اس خیال کے حامی پروفیسر والٹر سمیتھسن کے مطابق کئی بار لوگ اپنے غصے، بیزاری، عدم اتفاق یا دیگر جذبات کا اظہار کرنے سے ہچکچاتے ہیں اور ان خیالات میں جمائی ان جذبات کا اظہار کرتی ہے۔ ان کے مطابق چونکہ جمائی سے غیر سماجی جذبات کا اظہار ہو سکتا ہے، اسی لیے لوگ منہ کو ہاتھ سے ڈھانپ لیتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹے کے نشان کو بھی دبا دیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔